कुछ लोग ऐसे हैं अफसरों में से भी जिनके दिलों में अल्लाह ताला कुछ नरमी पैदा कर रहा है, लेकिन ठीक है, वो लबैक की तहरीक जो है वो चल रही है जब तक इनका भी एक क्लाइमेक्स होना है, फिर दोबारा जाना है। जुडिशल कमीशन इस बात की भी तहकीक करे कि आया इसके पीछे कादियानी लॉबी की कोई साजिश तो कारफरमा नहीं है, जो क्योंकि मिर्ज़ा मसरूर अहमद ने कहा है पाकिस्तान के हुक्मरान हमारे लिए नरम हो गए हैं।